एक बार की बात है, एक तोता था, नाम गोलू। सब तोते हरे भरे पेड़ों पर रहते, पर गोलू बोला, मुझे कुछ नया करना है। वो उड़ता उड़ता पहुंचा गरम रेत वाले डेजर्ट में, जहां न पेड़ थे न छाया। सब बोले, गोलू यहां कौन रहता है, डेंजरस जगह है। गोलू मुस्कुराया, मुश्किल ज्यादा, मजा भी वही ज्यादा। उसने लकड़ी के टुकड़े जुटाए, पंखों से रेत उड़ाई और बना लिया धरती पर लकड़ी का घर, सीधा सूरज की तरफ। अब जब रेत उड़ती है, गोलू गर्व से कहता है, मैं रेगिस्तान का तोता हूं, हवा नहीं, हिम्मत मेरा ठिकाना है।